अगर आप भी अपने घर के लिए एक सॉलिड बॉडीगार्ड डॉग ढूंढ रहे हो तो यह रहे दुनिया के 5 पावरफुल डॉग। नंबर 5, बुल मास्टिफ। बड़े साइज के साथ ये डॉग अपनी फैमिली के लिए अपनी जान भी दे सकता है। नंबर 4, डॉबेरमैन पिंचर। एक स्मार्ट और स्लीक और फुर्तीला डॉग लॉयल्टी में सभी डॉगों का बाप है। नंबर 3, रॉटविलर। ये डॉग नहीं, वन मैन आर्मी है। इसे देखकर ही चोर आपके घर के दरवाजे से ही वापस लौट जाएंगे। नंबर 2, जर्मन शेफर्ड। इंटेलिजेंट और पावरफुल होने की वजह से यह पुलिस और फैमिली का फेवरेट है। और नंबर 1, कंगाल। इसकी हाइट से तो शेर भी डर और यह अकेला ही पूरे के पूरे भेड़िए के झुंड को हरा सकता है।